पहाड़ में होता है ज़्यादातर। और हम पहाड़ पे तो बड़ी हो गई हैं, 3 पेड़ हैं। एक पेड़ ये है और इसमें देख सकते हैं हमारे 3 हैं। ये पूरे तैयार हो चुके हैं पूरे में लगा रखा हमने धनिया, जितने भी आप देख रहे हैं यहाँ तक। और ये और वहाँ पर लगाएंगे मेथी और यहाँ लगा के देख सकते हैं लहसुन। तो वैसे मम्मी खोद ली है तो इसको जल्दी जल्दी खोदते हैं फिर आपको मिलते हैं। वैसे पीछे देख सकते हैं पानी पूरा भरा हुआ था जिसमें बारिश आई थी, और देख सकते हैं कितना ज़्यादा पानी, जो कि अभी तक नहीं सूखा। ये यहाँ भी भर गया था बट ये सूख गया है। और इसके बाद हमने इसको खोद के यहाँ लगा रहे हैं धनिया वनिया। ये भी अभी खोदेंगे, इसमें लगाएंगे प्याज जो नहीं खुदा हुआ है, और इसमें भी लगाएंगे प्याज पूरे में। तो चलो इसको खोदते, पूरा खोद दिया हमने वहाँ से लेकर ये पूरा। और इसके इधर से यहाँ पर लगानी है क्या पालक लगानी है इस तरह में। ये पालक लगाना, जितना खोद रखा है इस घास को भी जला देंगे, इसमें पालक लगाते हैं। चलो सब में हमने लगा रखा है धनिया, और इसमें कैसा पालक लगा रखा है, पालक नहीं था, ये है मिर्च लगा रखी है। और इसके ऊपर आप रखते हैं पराल। ये जो चिड़ियाँ हैं ना वो खा जाती हैं इनके बीजों को, जैसे लहसुन देख सकते हैं आप, ये सब नीचे से कुछ चिड़ियाँ ने खा ली हैं, इसलिए इसके ऊपर पराल रखेंगे। चलिए पूरा पराल रखें, उसके बाद मिलते हैं। ऐसा करके पूरे खेत में लग जाएंगे। और मौसम तो हो रहा है बारिश का, बादल लगे पड़े हैं, सूरज भी साफ नहीं है, क्या पता बारिश हो सकती है। तो चलो इसको पहले पूरा रखते हैं फिर आपसे मिलते हैं। पूरा रख देंगे हम पूरा। खेत का काम पूरा फिनिश। अभी हम इसमें लगा रहे हैं पालक, देख सकते हैं यहाँ पे। और आप देख के बताइए किस चीज़ का पेड़ है ये। है इसका फल, ये पहाड़ में होता है ज़्यादातर, और हम पहाड़ से लेके आए थे इसका पेड़। ये पहाड़ में पूजा के काम आता है। तो भाई जो भाई भी जानता है कमेंट करके बता सकते हैं कि किस चीज़ का पेड़ है। और ये हैं इसके 2 छोटे से पेड़ जो कि यहाँ पर जमे हैं, देख सकते हैं आप। और ये हैं मिर्च के पेड़ जिसमें कि छोटी छोटी मिर्च लगी हैं, तो बड़ी हो गई हैं। 3 पेड़ हैं, एक पेड़ ये है, और इसमें देख सकते हैं कितनी सारी मिर्च लगी हुई हैं। चलो पहले इसको खोद लेते हैं, उसके बाद इसमें मेथी छड़ के फिर आपसे मिलते हैं। यहाँ पर भी हमने लगा रखा है लहसुन में, और ये है प्याज का बीज, बहुत छोटा सा ये हो चुके हैं बड़े काफ़ी। हम यहाँ पर इसको कर रही है प्लेन करने के बाद इसमें लगाएंगे हम मेथी। चलो मेरा भी प्लान में हो चुका है चेंज, इसमें हम पालक नहीं लग गया, इसमें पूरे में लगेगा प्याज। तो अभी प्याज मैं लेने जाऊँगा मार्केट से, तो अब पालक नहीं लग रहा। मम्मी कह रही साइड में यहाँ लगा देंगे पालक, जो दिख रहा है साइड में पूरा पालक लगा देंगे। तो अभी जानते हैं मार्केट से प्याज का बीज और इसमें लगा देते हैं। चलो मैं जाता हूँ मार्केट, फिर आपको मिलते हैं घर पे गए। बारिश का मौसम हो रहा है, कहीं धूप नहीं है,
पता नहीं, शायद शाम तक बारिश भी आ सकती है, कुछ कंफर्म नहीं है अभी। देखते हैं बादल। लगे हमारे 3 नींबू जो कि पूरे तैयार हैं पक्के। 1 2 3 और एक छोटा सा यहाँ पर है 4 और 5वां नींबू ये रहा। और भी लग रहे हैं, देख सकते हैं आप, फूल आए तो हुए हैं, पता नहीं कब लगेंगे। ये सारा फल तो आया है अभी, तो देखते हैं कब तक होता है। तो चलो पहले खाना खाते हैं, उसके बाद आपको प्याज लगाते वक्त मिलते हैं, ठीक है गाइस। ये वो क्या है जिसमें अभी हमने धनिया लगाया है, इसमें चटनी से दिखा रहा हूँ। तो गाइस खाना खाने के बाद मैं सो गया था, ठीक है। और फिर उसके बाद मैं अभी उठा हूँ जस्ट, और अभी 5 बज रहा है और थोड़ा हल्का फुल्का अंधेरा हो चुका है। और मम्मी ने शायद प्याज लगा दिया, मेरे को पता नहीं है, तो मम्मी शायद कहीं गई हुई है अभी, तो मम्मी से मैंने पूछा भी नहीं। तो बस वीडियो इतनी सी थी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना। थैंक यू सो मच।